हेलो यमियंस, आज हम बनाएंगे कफ एंड कूल के लिए काढ़ा, जिसे बनाना बहुत ही सिंपल है और ये बहुत इम्पॉर्टेंट है अगर आपका सीजनल चेंज हुआ है तो, जिससे आपके थ्रोट को बहुत आराम मिलेगा। तो जिसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे हम पानी 2 कप के अराउंड, और जो भी इंग्रेडिएंट मेंशन किए गए हैं वो सारे, और इसको पानी को अच्छे से कुक करना है जब तक कि वह हाफ बॉयल ना हो जाए। देन हम उसे डालेंगे एक कप में, उसमें डालेंगे थोड़ा सा शहद और इसे गरम गरम पियेंगे। यमी यमी खाओ, हेल्दी रहो, खुश रहो।